जिस तरह से मशीन्स में ऑयलिंग की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए, उसी तरीके से हमारी बोन्स में भी, स्पेशली जॉइंट्स, अगर हम घुटने के जॉइंट्स की बात करें तो उसमें फ्लूइड प्रेजेंट होते हैं जिसे हम साइनोवियल फ्लूइड के नाम से जानते हैं। और जब इस फ्लूइड का लेवल जो है वो कम होने लगता है या रिड्यूस होने लगता है तो ऐसे में कट कट का साउंड जो है वो, आवाज़ जो है वो रगड़ खा के उनमें आने लगती है। अब कई बार ये साउंड जो है ज़्यादा एयर बबल्स के डिपॉजिट या बनने की वजह से भी होता है, और जब वो एयर बबल्स टूटते हैं तो हमें ऐसी वो कट कट की आवाज़ जो है वो भी सुनाई देती है। या कई बार ऐसा भी होता है जब लिगामेंट्स हो गए या टेंडन्स हो गए, वो आपस में जब रगड़ खाते हैं, वो आपस में जब जुड़ते हैं, तब भी साउंड जो है वो, यानी कि कट कट की आवाज़ जो है वो क्रिएट होती है। बट लंबे टाइम तक ये आवाज़ का ना आना, इन फ्यूचर वो आपको एक ऑस्टियोआर्थराइटिस जो हम डिजीज़ पढ़ते हैं उसके डिसऑर्डर पढ़ते हैं, उसके इंडिकेशन भी हो सकते हैं, उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। अब इसको रिड्यूस कैसे कर सकते हैं, यानी कि ये जो साउंड जो क्रिएट हो रहे हैं, ये फ्रिक्शन यानी कि सिनोवियल फ्लूइड के रिड्यूस होने की वजह से जो साउंड ये जो क्रिएट होते हैं उसको कैसे रिड्यूस करें, तो भाई डाइट आती है फिर वहाँ पे। तो स्पेशली जैसे हम बात करें नट्स की या सीड्स की या लीफी वेजिटेबल्स जो होते हैं, राइट, इवन कैल्शियम लेवल भी मेंटेन रहे तो तब भी